घरों में आपको एक सैंपल दिखा रहे थे। ये जो चीज़ है ना, कंटेनर उन्होंने भर के रखना आता है। इसी में बकरियां गाय के लिए भी है, नहाने धोने बर्तन जिस चीज़ के लिए भी होता है। और ये देखें जनाब, चूँकि पानी ऐसे है नहीं तो ये टूटियाँ तो कैसे उसमें है पाइप, ये इधर सरकारी पाइप में नहीं आता पानी। और ये जनाब ये ड्रम है, और ये भर के यानी सरों पे लाद के बाल्टियों में और ऐसे ये भरा गया है।